हेलो गाइस, आज हम फ्राइड राइस बनाने जा रहे हैं। तो मैंने ये तेल में प्याज और टमाटर डाल दिया है। मेरी बहन इसको देख के जैसे ये जल भुन रहा है वैसे मेरी बहन जल भुन रही है, क्योंकि उसको मैं नहीं दूंगी। हम दोनों की थोड़ी सी लड़ाई हो गई है। मैं बना रही हूँ, मैं उसको क्यों दूँ, मैं छोटी हूँ। इसको अच्छे से मैंने फ्राई करने के बाद इसमें बेसिक मसाले डाल दिए, हल्दी, नमक, मिर्ची, और उसके बाद मैंने मैगी मसाला डाल दिया जो कि मैंडेटरी है। मुझे मैगी मसाला बहुत पसंद है। मोमो की चटनी ऑप्शनल है। और ये हमारा राइस है, इसको अच्छे से फ्राई करके फ्राइड राइस रेडी।